चलो जल्दी। गाड़ी लेने जा रहे हैं? हाँ जी। कौन से कलर की? वाइट। सर, ये रसगुल्ले का ओरिजिन कहाँ से हुआ? बंगाल। Hey, who's the best actor in Bollywood? रणवीर। अरे दिल्ली। It's Bombay. दिल्ली। Bombay. दिल्ली। Dude, you're living in Bombay. You can't say it's Delhi. मोटा भाई सचिन है। हाँ नहीं सर देखो, लेकिन धोनी भी धोनी है, ऐसी बात नहीं है। वाइट लेंगे जी। वो वाइट टैक्सी लगती है। धूप देखिए कितनी है, वो रेड ना खड़ी खड़ी तप जाएगी। रणबीर रणवीर रणबीर रणवीर। देखो दादा, पहले बात तो है कि रसगुल्ला नहीं होता है, रसोगुल्ला होता है। बॉम्बे के बीचेस देखे हैं कभी? अरे बीचेस का हमें क्या करना है? तूने कभी दिल्ली मेट्रो देखी है? सर धोनी है सर। सचिन। सर धोनी है। गाड़ी के चक्कर में तो मैंने नई टर्बन ली है, मैचिंग। सचिन। If you talk about present cricket, it is Virat Kohli. अरे इतिहास का पन्ना उलाट करके देख लो ना, रसोगुल्ला बंगाल का है। Present is Virat Kohli. विराट कोहली बच्चा है मैडम यार। थोड़े सचिन Excuse me? कोहली। इस बार आप लोग वोट किसको करेंगे? मोदी। अच्छा, इस बार वोट किसको करेंगे? मोदी को। मोदी। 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 बाकी किसी बात पर हम सहमत हो ना हो, बट जब बात वोट की आती है, आवाज मोदी आती है।